आसंतु नजर पकाइबा आज दिनर किछि गुरुत्वपूर्ण खबर उपरे। प्रथम रही हेडलाइंस। आहुरी वर्षिब आज सृष्टि होई पारे आउ एक लघुचाप। पुणी आरंभ हेबो बैंक अकाउंट रे भत्ता प्रदान। 9 देशव्यापी बैंक धर्मघट। सोमवारठू युक्त 3 स्पष्ट नामलेखा आवेदन। 10 रु आरंभ हेबो पाठपढ़ा। आसंतु नजर पकाइबा संपूर्ण खबर उपरे। वर्षुछि आहुरी वर्षिब आज सृष्टि होई पारे आउ एक लघुचाप। राज्य में आहुरी 3 दिन अधिक वर्षा नहीं पूर्वानुमान करिछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। किंतु 8 तारिखरू उपकूल ओडिशा रे वर्षा कमिजिब। भद्रक ठारू गंजाम जाए उपकूल जिले में 6 और 7 तारिख में केतेक स्थान में स्वल्प वर्षा होई पारे। सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा, संबलपुर और देवगढ़ में 8 तारिख जाए मध्यम परिमाणर वर्षा होई पारे। 9 तारिख पर्यंत पश्चिम ओडिशार संबलपुर कलाहांडी जाए मध्यम धरणर वर्षा संभावना रही। एपटे जुलाई 10 रु 12 तारिख जाए पागरे सामान्य परिवर्तन होई पारे। परवर्ती खबर। पुणी थरे आरंभ हेबो बैंक अकाउंट रे भत्ता प्रदान। किंतु जेउ हिताधिकारी एथिपाई सम्मति प्रकाश करिवे सेमानक पाई एही सेवा उपलब्ध हेबो। हिताधिकारी एक फॉर्म माध्यम रे निज सम्मति जणाइबे। एने सामाजिक सुरक्षा और भिन्नक्षम सशक्तिकरण विभागर अतिरिक्त सचिव दीपक राउतराय समस्त जिला सामाजिक सुरक्षा अधिकारी को पत्र लेखि फॉर्म माध्यम रे हिताधिकारी ठारू सेमानक सम्मति आनिया पाई निर्देश देइछन्ति। परवर्ती खबर। आसंता 9 तारिख रे सर्वभारतीय बैंकर कर्मचारी और ऑफिसर्स संघ AIBA, BEFI एवं AIBOA पक्षरु देशव्यापी बैंक धर्मघट डाकरा दिया जाइछि। देशर 10टी केंद्रीय ट्रेड यूनियन एवं शताधिक क्षेत्रीय फेडरेशन का मिलित मंचर जातीय कन्वर्सेशन रे एही घोषणा करा जाइछि। केंद्र सरकार कला 4 श्रम कोड बातिल, बैंक समते राष्ट्रायत्त और संस्थार घरोईकरण बंद करिबा, समस्त को सर्वनिम्न पेंशन 9,000 टंका देवा, आउटसोर्सिंग ठिका नियुक्ति बंद करी स्थायी नियुक्ति प्रदान, समान काम को समान दरमा, सरकारी और राष्ट्रायत्त उद्योग रे खाली थिबा पदवी पूरण, सर्वनिम्न मासिक मजूरी 26,000 टंका देवा, पुराना पेंशन स्कीम रो पुनः प्रचलन आदि 17 दफा दाबी करा जाइछि। एथिसह बैंकर साधारण ग्राहकंक उपरु सेवा कर प्रत्याहार, कॉर्पोरेट खिलापी ऋणर असूल पाई दृढ़ कार्यानुष्ठान ग्रहण एवं बीमा पॉलिसी उपरु GST प्रत्याहार आदि दाबी रे एही धर्मघट आह्वान दिया जाइछि। विभिन्न बैंकर कर्मचारी और ऑफिसर्स संगठन NCB, AIBOC, IMBOC एवं INBEF एही धर्मघट को समर्थन जणाइछन्ति। धर्मघट सफल करिया पाई AOBA रो साधारण संपादक प्रफुल्ल कुमार त्रिपाठी, AOBEF रो साधारण संपादक प्रकाश कुमार राय एवं AIBOA ओडिशा राज्य कमिटी रो साधारण संपादक रविंद्रनाथ दास आह्वान दैछन्ति। परवर्ती खबर। युक्त 3 नाम लेखार तृतीय पर्याय शेष होइछि। आसंता सोमवारठू वेटिंग लिस्ट तथा स्पष्ट नाम लेखा पाई प्रक्रिया आरंभ हेबो। 10 तारिख मध्य एथिपाई आवेदनर सुजोग मिलिबो। 12 तारिख रे मेधा तालिका उच्च शिक्षानुष्ठान पाई प्रकाश पाइबो। 14 तारिख अपराह्न 2टारे उच्च शिक्षानुष्ठान निजर नोटिस बोर्ड एवं वेबसाइट रे मेधा तालिका प्रकाश करिवे। 15 और 16 तारिख नाम लेखा हेबो। किंतु आसंता 10 तारिखरू पाठपढ़ा आरंभ हेबो। एने उच्च शिक्षा विभाग पक्षरु विज्ञप्ति प्रकाश पाइछि। सूचना योग्य साम्सर तथ्य अनुसार
ଯୁକ୍ତ 3 ନାମଲେଖା ପାଇଁ 2,73,993 ସିଟ୍ ରହିଛି। ଏଥିରୁ ତୃତୀୟ ପର୍ଯ୍ୟାୟ ସୁଦ୍ଧା 1,60,093 ଜଣ ନାମ ଲେଖାଇଛନ୍ତି।